ये देखो एक हमारा चेला, एक चेला वो काम कर रहा। चेले ओ बड़े चेले, 3 महीने हो गए। 3 महीने छोड़ के भाग जाऊंगा। एक ही 2000 रुपये महीना। सारे ठेकेदार मारने वाले। ये 2000 रुपये महीने कम करता है हमारे पास। वो भी नहीं दिए जा रहे। किस्तों में जाती है ना। ये यहाँ पर हमारा गेट रिपेयरिंग वर्क चल रहा है। 1.5 साल की मार रखी है भाई। मेरे तो आ गए ना तो ये सब समय